मैं देख लेता हूँ जी। अब ये सिचुएशन है आपकी, चलो आगे तक चलो। अभी आपका ट्रीटमेंट नहीं हुआ ना, अभी देखते हैं फिर क्या प्रॉब्लम है आपको। आ जाओ, आगे आ जाओ। ऐसे चले जा रहा है, पैर में दर्द है ना ज़्यादा? हाँ इसमें दिक्कत आ गई हुई है। जी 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 जी। चलो ठीक है, अभी देखते हैं आपका ट्रीटमेंट के बाद क्या रिजल्ट मिलता है। जी माँ जी, आपने बताया नाम क्या है आपका? ब्रजेश। ब्रिजेश। कहाँ से हैं आप? ताजपुर। ताजपुर से। आपको क्या प्रॉब्लम हो रही थी? पाँव की दिक्कत थी, दर्द था इसमें। पैरों में कहाँ से मतलब पूरी प्रॉब्लम बताओ क्या होगा। खड़े होकर बताओ, एक बार आप खड़े हो जाए आराम से जी। कमर मसा था ये। कमर में आपको डिस्क की प्रॉब्लम होती हाँ, थी? डिस्क। डिस्क और साइड का पेन बनना था जो पैर में दर्द आ रहा था जी। हाँ। और गर्दन में? गर्दन में भी था। सर्वाइकल भी था इनको। और अब जैसे कि आप यहाँ पे आए हैं तो आपने मतलब कि जैसे पहली बार आए हो ना यहाँ पे? हाँ जी। तो आपको कोई यहाँ पे मतलब जैसे चल के दिखाओ, आपके मतलब क्या बेटर फील हो रहा है आपको? अब तो चल के आराम है दिखाएं। बहुत। बहुत आराम है। देखो चल के एक बार, जैसे चलने ज़्यादा पहले, अब आए एक बार इधर आ जाएं। अब क्या बेटर फील हो रहा है पहले से? इधर सही है थोड़ा सा। तो अब जब जैसे कि आपको यहाँ पे कोई मेडिसिन तो नहीं दी है ना? तो आप पहले भी कहीं ट्रीटमेंट कराया होगा, उससे पहले कहाँ पे दिखाया आपने? बस वो तो डॉक्टर को दिखाया था। हाँ, डॉक्टर को कहाँ पे दिखाया था आपने? बगल। वहाँ से कोई आपको रिलीफ नहीं मिला? नहीं। तो यहाँ पे जैसे आए हैं तो आपको कोई मेडिसिन वगैरह तो नहीं दी है ना? नहीं। तो अब 100 में से आपको कितनी % आराम मिला है? मतलब 100 में से आप कितना देना चाहोगे? 50, 60, 70, जो 20, 30, जो भी क्या देना चाहेंगे आप? बस इतना हो रहा, 50 का तो हो गया। 50% आपको पहली बार में। तो आप जो ये ट्रीटमेंट है, जैसे कि लोग कहते हैं कि भाई बिना दवाई के ठीक नहीं हो सकते, क्या आप बिना दवाई के ठीक हो सकते हैं? बिना दवाई के ठीक हो जाओ। तो जैसे यहाँ पे आप आए हैं तो क्या इस ट्रीटमेंट से खुश हैं? हाँ जी। तो दूसरों को क्या संदेश देना चाहोगे जिससे इनसे रिलेटेड जिनको हाँ प्रॉब्लम तो है? वहाँ जाओ, सही होंगे भाई, हम सही होएंगे वहाँ। हाँ जी, हाँ जी, पहली बार आए हो आप, पहली बार तो आप खुश हैं इस ट्रीटमेंट से? हाँ। तो दूसरे को क्या संदेश देना चाहोगे? संदेश ये देंगे भाई, वहाँ जाओ ठीक हो जाएंगे सब। तो ठीक है, ये आपकी वीडियो यूट्यूब पर अपलोड कर सकते हैं?